Good morning everybody. Happy Janmashtami to all of you. Today is our morning ride. और वी आर ऑन NH1 नेशनल हाईवे। यहाँ से थोड़ी सी दूर पे है बॉलीवुड ढाबा। आगे से लेना पड़ेगा हमें यू टर्न। और ये है हमारा KMP कुंडली मानेसर पलवल। हमने यू टर्न ले लिया है एंड ये लेफ्ट साइड हमारे है बॉलीवुड ढाबा। देखते हैं कौन कौन पहुंच गया है। एक बाइकर हमारे सामने ही है, लेट्स सी।